तो दोस्तों अपनी पिछली वीडियो में मैंने बताया था किस तरीके से आप नॉन कॉपीराइट साउंड डाउनलोड कर सकते हैं यूट्यूब म्यूज़िक लाइब्रेरी के द्वारा। तो आज मैं बताऊंगा आप यूट्यूब पर कोई भी वीडियो का साउंड किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी वीडियो का साउंड आप डाउनलोड कर सकते हैं। बेस्ट नॉन कॉपीराइट साउंड या कोई कॉमेडी साउंड, कोई फ़नी साउंड या कोई भी आपको डायलॉग अच्छा लगता है, किसी भी मूवी का कोई डायलॉग आपको अच्छा लगता है, तो आप किस तरीके से उसे डाउनलोड कर सकते हैं, MP3 में बना सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को फटाक से। तो दोस्तों बता देता हूँ मैं किस तरीके से डाउनलोड करते हैं वो। सबसे पहले आपको वो वीडियो चूज़ करनी होगी जिस वीडियो को आपको डाउनलोड करना है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया है कि मुझे जो है कॉमेडी साउंड चूज़ करने, तो सबसे पहले चलते हैं अपने यूट्यूब अकाउंट पर। तो यूट्यूब में सर्च कर लेते हैं हम COMADY कॉमेडी साउंड। तो मुझे कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है, तो मैं कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट सर्च कर लेता हूँ। इस तरीके से कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। मैं ये वाला इफ़ेक्ट कर लेता हूँ, आप चला के देख लीजिए कुछ इस तरीके से साउंड है ये। तो मुझे इसे डाउनलोड करना था। इससे सबसे पहले शेयर के ऑप्शन पे जाऊँगा। ऑप्शन पे जाने के बाद कॉपी लिंक का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, कॉपी लिंक करूँगा। ये लिंक कॉपी हो गया है, मुझे यहाँ से इसे बंद कर देना है। मैं इसे बंद कर दूँगा। यहाँ से जाने के बाद आप जाएंगे गूगल क्रोम पर। सबसे पहले क्रोम खोल लेना आपको। क्रोम शुरू से बता देता हूँ कि कहाँ से जाना है आपको। यहाँ से अब यहाँ से टाइप करेंगे Y2Mate MP3। ये एक वेबसाइट है, यहाँ पर आप सर्च करके क्लिक कर दीजिए, ये आपकी वेबसाइट खुल जाएगी। इस वेबसाइट पे आप जाएंगे, क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको सर्च और पेस्ट लिंक, तो आपको यहाँ जो लिंक पे कॉपी किया था वो आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। लिंक पेस्ट करने के बाद ही ये थोड़ा सा प्रोसेस होगा और प्रोसेस करने के बाद ये आपको बता देगा कि क्या चीज़ और कैसे साउंड आपको कहाँ से निकलेगी। तो सबसे नीचे चले जाएंगे, सबसे नीचे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, डाउनलोड MP3 और डाउनलोड MP4। तो हमें MP3 डाउनलोड करनी है, यानी कि साउंड डाउनलोड करनी है इसकी। तो हम इसकी MP3 डाउनलोड करने के लिए लगा देते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से ये MP3 डाउनलोड होने लगा देगा और थोड़ी देर में, कुछ ही क्षणों में आपकी MP3 डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ से ब्लॉक कर देना है साइड को, कोई कुछ नहीं करना। इस तरीके से डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा आपके पास, ये देखिए, और डाउनलोड आप कर सकते हैं। इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा। तो मैं आपको डाउनलोड कर चला के दिखा देता हूँ किस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा। थोड़े से एडवर्टाइज वगैरह इसमें आ जाएंगे। ये देखिए डाउनलोड यहाँ से हो जाएगा, ऑप्शन से डाउनलोड हो गया। ओपन करके देख लें, आप चला सकते हैं यहाँ से। ये देखिए ये साउंड आ गई है, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं आपको अब सीधा गैलरी में से भी चला के दिखा देता हूँ। यहाँ से सबको क्लिक करते हैं, वापस सीधे चलते हैं फाइल मैनेजर, गैलरी में, ऑडियो, और ऑडियो ये फ़ाइल होगी शायद, यही फ़ाइल होनी चाहिए। तो ये देखिए 2 बार डाउनलोड हो गई है, ये देखिए, ठीक है। तो ये सब कॉमेडी साउंड मैंने डाउनलोड कर लिया। तो इस डाउनलोड करके इस साउंड को तो हम अपनी वीडियो में भी एडिट कर सकते हैं, हम अपनी वीडियो में भी लगा सकते हैं इस साउंड को। तो साउंड को वीडियो में लगाना तो आप सभी लोगों को आता ही होगा। तो चलिए दोस्तों, यही थी एक छोटी सी जानकारी। और यूट्यूब पर उपलब्ध किसी भी साउंड को डाउनलोड करके उसका यूज़ कर सकते हैं, उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और नॉन कॉपीराइट, अगर आपको नॉन कॉपीराइट साउंड आपको ढूंढनी है, जैसे ये भी नॉन कॉपीराइट साउंड है, तो आप सर्च करेंगे यहाँ से नॉन कॉपीराइट साउंड, नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक भी डाउनलोड कर लेंगे आप यहाँ से। तो जो भी अच्छा ब्लॉग होगा, जैसे ब्लॉग के लिए है तो ब्लॉग के लिए कुछ भी आप सर्च कर सकते हो जो आपको अच्छा लगे, इसमें कोई दो राय नहीं। आप ये सब नॉन कॉपीराइट साउंड है, इस पर बिल्कुल भी क्लेम नहीं आएगा। ये रहा व्लॉग नॉन कॉपीराइट, तो नॉन कॉपीराइट साउंड है, आप यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। वहीं शेयर पे क्लिक करेंगे, लिंक कॉपी करेंगे, वापस जाएंगे और वापस चले जाएंगे हम दोबारा से YTMate.com में। YTMate.com में जाने के बाद इसके लिंक को यहाँ से पेस्ट कर देंगे। लिंक पेस्ट करने के बाद वही थोड़ी देर के लिए प्रोसेस होगा, और जब प्रोसेस हो जाएगा तो नीचे इसका डाउनलोड का MP3 का ऑप्शन आ जाएगा। आप डाउनलोड MP3 जा सकते हैं, इसमें ऐड आ सकते हैं, छोटे मोटे ऐड आएंगे। ये डिटेल आ गई है, इसे कुछ नहीं करना, आपको नीचे देखना है। तो नीचे आ गया है ये, यहाँ से डाउनलोड हो गया, इसे ओपन करना है, ब्लॉक करके फिर वापस कर दो इसे। ये देखिए यहाँ से, तो यहाँ से ओपन कर लें इसे दोबारा से। तो ये साउंड डाउनलोड हो गया है, इसे चला के देख लेते हैं। ये देख रहे हैं चला के, तो इस तरीके से डाउनलोड हो गया है साउंड। अब दोबारा से मैं इसे गैलरी में चला के दिखा दूँगा आपको। यहाँ से बंद कर देते हैं, वापस चले जाते हैं। दोबारा से इसे जाके गैलरी में, फाइल मैनेजर में, ऑडियो में, ये देखिए यहाँ से आप साउंड को चला सकते हैं। ये देखिए
तो बहुत ही अच्छी ट्रिक है, बहुत ही आसान ट्रिक है ये भी। इस ट्रिक से आप कोई भी साउंड जो आपको अच्छा लगता है वो डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन नॉन कॉपीराइट आप करें, अलग करें, और कॉपीराइट वाले साउंड आप अलग यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यही एक छोटी सी ट्रिक थी आप सभी लोगों की हेल्प के लिए। तो फिर मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें और सेफ रहें, सुरक्षित रहें। तब तक के लिए बाय बाय।